हुआ है कि अच्पार जो है कि अच्पार करें कि अच्पार किया जी हिंदी यूट्व चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम अम्बिन्दागर जो जिला है उसमें करज़त जो तैसिल है उस गाव में जो शिवाजी गाहुडे सर है उनके खिती में हम जाने वाले उनका पसल है अनार उस बारे में हम पूरी डीटेल जानकरी लेने वाले चलिए तो हम उसके बारे में जानकरी लेते हैं शिवाजी सर बोल रहे हैं मैं सॉयल चरह टेक्नोजी का इस्तमाल दो साल से कर रहा हूँ पिछली दो साल की तुलना में इस साल में कैनोपी बहुत बढ़िया है सर जी बोल रहे है क्रुश्य अमरुद के रिजल बहुत बढ़िया है हम क्रुश्य अमरुद का इस्तमाल कभी भी बंद नहीं करेंगे सर जी बता रहे है जब स्ते बेसलोष दिया है तब से पोधे से बाहर निकल रहे है और पोधे को वो लागू भी हो रहा है सर जी बता रहे हैं रासनी खिती के वज़े से पोदे कमजोर होके वीमारी के चेपट में आने लगे थे जब से स्वाइल चाजर टेकनोजी इस्तमाल शुरू किया तब से बहुत बदलाओ दिखाई दे रहे और रिजल्ट भी बहुत बढ़िया है स्वाइल चाजर टेकनोजी का शुडूल बहुत बढ़िया है खर्चा भी कम है साथ में कमजोर पोदे भी अच्चे हो गये हैं बगीचे में बाकी किसान जब आते हैं तो एक दो गंटे रुक्के ही जाते हैं कुना लभी वाड़त बहुत च्यार लोका अली तरीत ताज भर जीत थामले श्वाइजात तो पिस बता रहे हैं बगीचे के लिए किसी भी प्रकार का केमिकल इस्तमाल नहीं किया है सरजी ने इस प्लोड के लिए थोड़ा भी चानिया खातर का इस्तमाल नहीं किया है सिर्फ और सिर्फ कुरुशय अमूरत इस्तमाल किया है उनके साथ में पास्सो किसान उने बगीचा पकड़ा है लेकिन उनके बगीचे में अभी तब कोई भी फूल नहीं निकला है पास में बहुत सारे मदुमक्यों के च्छाते थे लेकिन जब रासनिक का इस्तमाल करते थे मदुमक्या बगिचे में आती नहीं थी जब से स्वाइल चैडर मुझी का इस्तमाल किया है तब से बगिचे में बहुत सारी मदुमक्या है रासनिक की तुल्ना में कलीका श्ट्रोग और पोदकी क्यानपी बहुत बढ़िया है पिशली साल बारिश के मोसम में तेले की समस्या बहुत आई थी इसलिए इस साल सोईल चैजर टेकनोजी शोडूल की अनुसार शुरूत की सर्जी की यही राह है रासनिक का इस्तमाल बंद करके यह सीटी वैदिक के साथ जुड़ना चाहिए तो दोस्तों यह प्लाट आपको कैसे लगा हमने देखा कि यह सीटी वैदिक के माध्यम से हमने अनार्की जो सेटिंग है उसके बार में पूरी जानकर ली मिट्टी जो है बंजर होने के बाद भी बहुत अच्छा सा फसल हमने उगा है तो इस बारे में आपको पूरी जानक पूरी सुख़ तो 6 थैंक झाल झाल